टाइटनेस रहती है जब पेन होता है ना तो ये पोर्शन इधर नहीं होता, ये तो इतना स्टिफ हो जाता, हाथ नहीं लगा सकते। और ये पूरा अपर थाई से। भाई जैन साहब नमस्कार। जैन साहब अभी जरा साइड में आ जाए। थोड़ा बॉडी करा रहे हैं अपनी। पीछे भाई वो अपने